सुबह का सूरज अभी अभी आसमान में निकलने लगा है। गांव के खेतों में ओस की बूंदों पर चमकती रोशनी जैसे किसी कलाकार की कूची सी बनी। हवा में मिट्टी की खुशबू घुली है। एक आदमी राजू, कंधे पर पुराना हल, शरीर पर पसीने की बूंदें, मगर चेहरे पर आत्मविश्वास। उसका हर कदम जैसे जमीन से बात कर रहा हो। जब दुनिया सो रही होती है तब किसान का दिन शुरू होता है। यह मिट्टी मेरे लिए सिर्फ जमीन ही नहीं, माँ है। हर हाल की लकीर में मैं अपनी मेहनत कहानी लिखता हूँ। शायद बारिश देरी करे, शायद आसमान रूठ जाए, मगर मैं नहीं रुकूंगा, क्योंकि मेहनत जब दिशा बनती है तो किस्मत भी झुक जाती है। कोई देखे या ना देखे, मैं जानता हूँ कि ईश्वर इन्हीं खेतों में मेरे साथ चलता है। भाई तेरे अंदर इतना जिद कहाँ से आता है? हम तो कब का हार मान चुके हैं। सूरज की यह कठोर गर्मी, खेत की यह बंजर मिट्टी, सब कुछ उम्मीद को खा गई है। मैं कई बार सोचता हूँ कि अब छोड़ दूं ये सब, किसी शहर चला जाऊं और मजदूरी कर लूं। लेकिन जब तुझे देखता हूँ लगता है भी कुछ अच्छा हो सकता है। सच में लगता है कि इस मिट्टी पर भी हरियाली आ जाएगी। मोहन, ये मिट्टी नहीं हमसे बातें करती है, बस हमें सुनना नहीं आता है। जब तू कहता है कि सब कुछ खत्म हो गया है, तभी अंदर से एक आवाज उठती है, कोशिश बाकी है। मैंने बचपन से यही सीखा है कि हाथों के छाले सोने से नहीं, मेहनत से बनते। जब तक ये हाथ काम करते रहेंगे तब तक जमीन बंजर नहीं होगी। देख लेना, यही बंजर धरती कल सोना उगलेगी। वक्त चाहे कितना भी खराब क्यों ना हो, मेहनत की जड़ कभी नहीं सूखेगी। अरे राजू, तू तो पागल निकला। गांव के लोग कह रहे हैं कि तू तरबूज लगाने वाला है। बारिश कब आएगी या किसी को नहीं मालूम। तू बार बार अपना पैसा ताकत बर्बाद करता है। दूसरों की तरह कुछ नया काम क्यों नहीं करता? खेती में अब कुछ नहीं रखा। देखो, साहूकार भी तुझसे परेशान है। किसी दिन तेरी जमीन भी चली जाएगी। मैं चाहता हूँ तू बच जाए इस मुसीबत से, इसलिए कह रहा हूँ, कुछ समझ ले भाई। गिरधारी लाल, अगर डर से ही जीना है तो जीने का क्या मतलब? जब तक मिट्टी में जान है मैं हार नहीं मानूंगा। लोग कहते हैं कि वक्त खराब है, लेकिन मुझे लगता है कि वक्त इंसान ही बनाता है। अगर मैं आज डर कर भाग गया तो आने वाली पीढ़ियां क्या सीखेंगी? मैंने हमेशा सोचा है किसी को तो नई राह पर चलना होगा, चाहे मेरे पाँव छिल जाएं, पर रास्ता बनना चाहिए। यही मेरा यकीन है। तुम दोनों दिन भर खेत में डूबे रहते हो। घर का भी कुछ सोचो। बच्चे भूखे पेट सो जाते हैं। मुझे डर है कि यह सपना सिर्फ हमारा दर्द न बन जाए। मैं देखती हूँ तुम्हारी आँखों में फर्क नहीं पड़ा, वही उम्मीद, वही विश्वास। लेकिन राजू, दूसरों की बातें भी कभी कभी सच्चाई बन जाती हैं। अगर फिर से बारिश ने धोखा दिया तो क्या करोगे? मैं नहीं चाहती कि तुम्हारी मेहनत का फल हमारे आंसुओं में डूब जाए। ज्योति, तुम्हारे शब्द मेरी हिम्मत का सहारा है, लेकिन डर नहीं चाहिए, विश्वास चाहिए। जिस दिन मैंने डर को जगह दी, उसी दिन यह जमीन मुझसे मुंह मोड़ लेगी। मैं जानता हूँ कि रास्ता लंबा है, लेकिन अगर आज हमने हिम्मत छोड़ दी तो बच्चे क्या सीखेंगे? उन्हें बताना है कि नाकामी कहानी का अंत नहीं, नई शुरुआत होती है। बस साथ देना, बाकी किस्मत को मैं खुद झुकाऊंगा। हवा में हल्की गूंज है। पक्षी टहनियों पर बोल रहे हैं। यह गांव का नया दिन नहीं, बल्कि एक उम्मीद का जन्म है। जब कोई और नहीं मानता, तब प्रकृति खुद ऐसे लोगों के पक्ष में खड़ी होती है। यह दृश्य सिर्फ मेहनत का नहीं, आत्मविश्वास का साक्षी है। साहूकार दूर से आवाज लगाता है। ओ राजू, तेरी मेहनत की कहानी अब पुरानी हो गई। पिछले साल का कर्ज कौन देगा? खाना भी उधार, बीज भी उधार, और ऊपर से सपने आसमान के बराबर। साहूकार जी, कर्ज चिंता नहीं है, नियत सच्ची है। जब खेत मुस्कुराएंगे, पहला अनाज आपके हाथ में दूंगा। लेकिन एक बात कहूँ, कोई किसान उधार नहीं लेता, वह भरोसा लेता है। मेरी मेहनत अगर आपको दिखाई नहीं देती तो मौसम का इंतजार कीजिए, फसल गवाही देगी। तेरे और साहूकार के बीच ठन जाएगी एक दिन। का गुस्सा बड़ा खतरनाक है। गांव वाले पहले ही डरते हैं उससे। डरने वाला किसान किसान नहीं होता। मेरा धर्म है धरती से लड़ना, इंसान से नहीं। जब मेरा काम सच्चा है तो कोई मेरा क्या बिगाड़ेगा? मेहनत की ताकत किसी भी बंदूक से बड़ी होती है। मोहन, अरे अब छोड़ ना भाई, थोड़ी देर आराम कर ले। सूरज सिर पर आग बरसा रहा है। नहीं गिरधारी लाल, जब तक मिट्टी गर्म होती है तभी उसमें जान आती है। अगर मैं अभी रुक गया तो मेहनत आधी रह जाएगी। पानी ले लो, अब बस भी करो। मुझे डर है कहीं तबीयत न खराब हो जाए। मेरा शरीर थकेगा पर इरादा नहीं। थकान मिट्टी में जाएगी, ताकत धरती से आएगी। यही मेरा जीवन चक्र है। वो सच में मिट्टी से प्यार करता है राजू, मैं तो सोच भी नहीं सकता। हाँ मोहन, जब मिट्टी को माँ मानो तो मेहनत पूजा बन जाती है। राजू, मैंने सुना है तू नया बीज बो रहा है। मैं तेरे साथ हूँ। चल आज कुछ नया इतिहास लिखते हैं।
सूरज आधा ढल चुका है। मकान में साहूकार बैठा हुआ है। राजू के पसीने से भीगी कमीज और थके पांव उसके दरवाजे के सामने रुकते हैं। अंदर चमकते पीतल के बर्तन और दीवारों पर महंगे कैलेंडर झलक रहे हैं। इस सन्नाटे में सिर्फ कदम की खड़खड़ाहट सुनाई देती है। साहूकार जी, आपके पास आया हूँ एक उम्मीद लेकर। खेत में बीज बोने का वक्त हो गया है और मेरे पास ना तो बीज है ना खाद, पर हिम्मत अभी भी बाकी है। अगर आप थोड़ी मदद कर दे तो इस बार की मेहनत लौट कर आपके घर भी खुशी ला सकती है। मैं जानता हूँ पिछली बार बारिश ने धोखा दे दिया, पर इंसान हमेशा मौसम के भरोसे नहीं जी सकता। मेहनत ने कभी किसी को निराश नहीं किया, बस थोड़ा भरोसा चाहिए। राजू, तेरी बातें सुनकर मैं परेशान हो गया हूँ। हर साल वही कहानी, इस बार सब ठीक होगा, लेकिन नतीजा वही, सूखी फसल, खाली गोदाम और रोते हुए वादे। तू मेहनत करता है, इसमें कोई शक नहीं, पर मेहनती होना ही काफी नहीं होता। किस्मत साथ दे तभी पैसा बनता है। मेरा काम भावनाओं से नहीं चलता। साहूकार जी, ये हथेलियाँ फटी हैं, पर झूठी नहीं। जब खेत में फसल होगी तब सबसे पहले आपको ही दूंगा। आपकी मुस्कान मेरा भरोसा बनेगी। अगर मैं असफल हुआ तो ये जमीन आपके हवाले कर दूंगा। मुझे बस इतना मालूम है कि बिना कोशिश के कोई इतिहास नहीं लिखता। किसान अगर डर जाए तो अन्य कौन उगाएगा। मैं भी वही करता हूँ जो इंसान को इंसान बनाए रखता है, मेहनत। तूने बहुत मीठी बातें सीखी हैं राजू, लेकिन शब्द से ब्याज वसूल नहीं होता। मेरे जैसे लोगों ने केवल गिनती सीखी है। मिट्टी की कीमत तब तक कुछ नहीं जब तक वह सोना न उगले। मैं तुझसे भावनाएं नहीं चाहता, बस यकीन चाहता हूँ कि मेरा पैसा दोगुना लौटे। दुनिया उन पर भरोसा करती है जिनके पास सिक्कों की खनक होती है, सूखे सपनों पर नहीं। यह आखिरी मौका है, फिर तेरा खाता बंद कर दूंगा। शायद आप सही कह रहे हैं, पर सिक्कों से जमीर नहीं खरीदी जा सकती। मिट्टी की कीमत उसके फल में होती है, उसके जड़ों में नहीं। मैं जानता हूँ मेरी हालत बुरी है, पर हिम्मत अभी जिंदा है। आप पैसे का सौदा करते हैं, मैं सपनों का, और हर सपना ब्याज सहित लौटता है। फर्क इतना है कि वो मुर्दा नहीं, आशीर्वाद के रूप में लौटता है। मुझे तेरी कविता नहीं सुननी। खेती अब घाटे का धंधा बन चुकी है। ये सब नाटक तुम्हें कहीं नहीं ले जाएगा। शहर जाओ और काम पकड़ो और थोड़ा पैसा जोड़ो। मैं भी चाहता हूँ तू सुखी रहे। मेरा काम जोखिम उठाना नहीं, गिनती बिठाना है। जा किसी और से मदद मांग, अभी मेरा वक्त बर्बाद मत कर। शहर में पैसे मिल जाएंगे, लेकिन मैं मिट्टी का महक कहाँ से लाऊंगा। मैं वही करूंगा जिसमें मेरा जीवन है। हाँ, शायद यह रास्ता कठिन है, लेकिन अगर मैं आज पीछे हट गया तो मेरा नाम मिट्टी से कट जाएगा। कर्ज लौटाना मेरी जिम्मेदारी है, पर मेरा जीना भी जमीन पर है। कृपा कर एक बार आखिर मौका दे दीजिए। साहूकार जी, आप तो गांव में सबसे संपन्न कहलाते हैं। अगर आप जैसे लोग ही निराश करेंगे तो गरीब कहाँ जाएंगे। खेत में बीज बिना पानी के नहीं उगता और उम्मीद बिना मदद के नहीं। हम केवल धन नहीं, विश्वास मांगते हैं। आपके घर की समृद्धि तब तक अधूरी है जब तक गाँवों की रसोई में धुआं नहीं उठता। अगर आप मदद करेंगे तो आपके पाप कटेंगे। यह मेरा नहीं, धर्म का शब्द है। हाँ हाँ, बड़ी ज्ञानी हो तुम। धर्म, पाप, पुण्य सब जानती हो, पर याद रख, धर्म से पेट नहीं भरता। मेरी गिनती साफ है। अगर पैसा समय पर वसूल नहीं हुआ तो जमीन मेरे नाम होगी। बस यही आखिरी बात। भरोसे की कीमत ब्याज से चुकानी पड़ती है। ठीक है, मैं शर्त मानता हूँ। जमीन गिरवी रहेगी, लेकिन काम पूरा करने का अवसर चाहिए। धरती मेरी सांस है, उसे गिरवी रखना ऐसा है जैसे जीवन गिरवी रख देना। पर मैं यह जोखिम उठाऊंगा, कर्ज भी लौटाऊंगा, मिट्टी की लाज रखूंगा। मान गया साहूकार जी, यह सौदा नहीं, मेरी परीक्षा है। और किसान परीक्षा से नहीं, परिश्रम से डरता है। साहूकार राजू को पैसे दे देता है। राजू पैसे लेके अपने घर चला जाता है। हर बार सूर्योदय होता है, मुझे लगता है जैसे ईश्वर खुद मुझसे कहता है, आज फिर कोशिश कर। मिट्टी की हर रेखा में मैं अपनी कहानी देखता हूँ। ये कुदार, ये हल, ये बीज सब मेरे साथी हैं। एक बार फिर मैं हार को भी हराऊंगा। कल जो नहीं होगा आज जरूर उगेगा, क्योंकि मेहनत तब तक हार नहीं मानती जब तक इंसान सांस ले रहा हो। भाई, तेरे अंदर इतनी हिम्मत देखकर लगता है कि तेरे दिल में कोई आग है जो बुझता ही नहीं। जब जब मैं सोचता हूँ कि अब कुछ नहीं हो सकता, तब मुझे गलत साबित कर देता है। पर सच बता, इस बार भी फसल अगर नहीं उगी तो फिर भी तू हंस पाएगा? मैं डर जाता हूँ सोचकर कि इतनी मेहनत करके भी हाथ खाली रह जाए तो। मोहन, डर इंसान की फितरत है, पर हार जाना उसकी गलती है। अगर मैं असफलता से डरूंगा तो कभी भी बीज नहीं बो पाऊंगा। जिंदगी एक खेत जैसी है, हर मौसम में वही उगता है जिसकी मेहनत ज्यादा होती है।
इस बार भी मैं वही करूंगा जो सही है, चाहे वक्त साथ हो या खिलाफ। अगर कुछ नहीं होगा तो मैं फिर भी कोशिश करूंगा, क्योंकि किसान कभी खाली हाथ नहीं लौटता, वो उम्मीद लेकर लौटता है। अरे राजू, तू फिर वही कर रहा है। गांव के लोग कह रहे थे तू नए बीज लगा रहा है, लेकिन पानी का तो नाम नहीं। पिछले साल का नुकसान भूल गया क्या? लोग हंसेंगे तुझ पे फिर से। अपने बच्चों का भी तो सोच ले। मैं कहूँ तो ये सब छोड़ दे, किसी और काम में लग जा। अब जमाना बदल गया, खेती में किस्मत और वक्त दोनों लगते हैं। गिरधारी लाल, मैं जानता हूँ कि लोग हंसेंगे, लेकिन वही हंसी मेरी ताकत बनेगी। अगर मैं भी भाग गया तो कौन रहेगा इस धरती के लिए? हंसी से डरकर जो चलता है वो कभी सूरज के नीचे नहीं खड़ा होता। मेरे बच्चे मेरी असफलता नहीं, मेरी कोशिश देखेंगे, तभी उनको समझ आएगा कि गिरने से नहीं, रुकने से नुकसान होता है। खेत मेरा मंदिर है और मैं अपनी पूजा को कभी अधूरा नहीं छोड़ूंगा। मैं तेरे साथ हूँ, चाहे जो हो। जब तेरा भरोसा टूटता है मैं भी टूट जाती हूँ, पर जब तू मुस्कुराता है मुझे ईश्वर पर और विश्वास होता है। आज जब तू बीज बो रहा है तो ऐसे लग रहा है जैसे पूरी दुनिया में आशा के बीज बोए जा रहे हैं। मैं भी तेरे साथ चलूंगी ताकि तुझे लगे कि यह सफर अकेला नहीं है। ज्योति, तुम्हारे यह शब्द ही मेरी ताकत है। देखो, यही मिट्टी हमारे हाथों की लकीरें जैसी है। इसमें दर्द भी है, उम्मीद भी है। जब इससे कुछ जन्म लेता है तो जैसे नया जीवन शुरू होता है। मैं चाहता हूँ कि कल जब हमारे बच्चे बड़े हों तो वो कहें, मेरे माता पिता ने हार नहीं मानी। खेत में कुदाल की आवाज गूंज रही है। सूरज बढ़ता जा रहा है और हर वार के साथ राजू के चेहरे पर संतोष की लकीर गहरी होती जा रही है। यह दृश्य खेत का नहीं, संघर्ष का प्रतीक है। मैंने कुआं गहरा करवा दिया है, अब वहां से पानी निकलेगा, तो चिंता मत कर। इस बार सूखा हमें रोक नहीं पाएगा। अगर मेहनत साथ दे तो किस्मत भी दोस्त बन जाती है। हम दोनों मिलकर ऐसा खेत बनाएंगे, पूरा गांव देखता रह जाएगा। धन्यवाद हीरालाल, तेरे जैसे दोस्त ही मेरी ताकत है। आज ये खेत फसल नहीं, हमारी कहानी उगाने जा रही है। जब बीज अंकुर बनकर निकलेंगे तो हर पत्ता गवाह बनेगा हमारी मेहनत का। तू देख, यही मिट्टी अब मुस्कुराएंगी। जब सुकून से मिट्टी संभालता है, ऐसा लगता है जैसे किसी कलाकार की ब्रश चल रही हो। क्या सच में तू मानता है कि यह मिट्टी यह सब कुछ समझती है? हाँ मोहन, मिट्टी सुनती है। जब हम पसीने की पहली बूंद गिराते हैं तो वो हमें वादा देती है कि फल लौटाएंगी, वो भी तब जब इरादे सच्चे हों। यही कारण है कि मैं हर रोज उससे बातें करता हूँ। हाँ, तेरी बातें तो बड़ी मीठी हैं राजू, लेकिन बातों से खेती नहीं होती। बीज बो दिए, अब बारिश का इंतजार करना पड़ेगा। अगर बारिश नहीं हुई तो सब बेकार हो जाएगा। मुझे बारिश का इंतजार नहीं, भरोसे का है। जो किसान बादल के भरोसे जीता है वो कभी भी अपनी ताकत नहीं पहचान पाता है। मैं हर दिन आसमान से नजरें मिलाकर कहता हूँ, तू बरस या ना बरस, फिर भी मैं जीऊंगा, क्योंकि किसान का जीवन तो हर मौसम से लड़ना है। यही मेरी कहानी है। मैंने आप लिए पानी रखा है, थोड़ा पी ले। देखे, सूरज सिर पर चढ़ आया है। शरीर थक जाएगा तो मन भी टूट जाएगा। थोड़ा आराम कर ले आज। नहीं ज्योति, आज नहीं। आज सफर की शुरुआत है। अगर शुरुआत में रुक गया तो मंजिल मुझसे नाराज हो जाएगी। जो राह पर चलता है वही इतिहास बनाता है। तू बस दुआ कर कि मेरी हर बीज को तेरी हिम्मत की छाया मिले। मैं कहता हूँ इस बार फसल आएगी। जब मिट्टी में भरोसे का पानी हो तो बीज खुद रास्ता ढूंढ लेता है। बस आज से हर सुबह मैं तेरे साथ रहूंगा, चाहे हालात कैसे भी हो। तू हम सबको बदल रहा है भाई। तेरे शब्द हमारे दवा जैसे हैं। जो उम्मीद मर चुकी थी फिर सांस ले रही है। तो चलो सब मिलकर इस खेत को जिंदा कर दें। सिर्फ मेरा नहीं, हमारा सपना होगा। हर पौधा हमारी मेहनत की आवाज बनेगा, जो आने वाली पीढ़ियों तक सुनाई देगी। सूरज ढल रहा है मगर खेत में उजाला बढ़ रहा है। यह उजाला पसीने का है, यकीन का है, और उस मनुष्य का है जो किस्मत से नहीं कर्म से भगवान बना। पूरे आसमान पर बादलों की चादर फैली है। हवा में मिट्टी की खुशबू बह रही है। खेतों में हरियाली की झलक आने लगी है, लेकिन अब सबकी नजर आसमान पर टिकी है। खेत सूखे हैं और किसानों के चेहरों पर उम्मीद के साथ घबराहट है। यह सिर्फ बारिश की प्रतीक्षा नहीं, जीवन की लंबित सांस है। ऊपर देखो मोहन, ये बादल मेरी मेहनत का जवाब लेकर आई है। रात दिन मैंने दुआ की थी धरती को राहत मिले। अब अगर आसमान मेहरबान हो गया तो पूरा गांव मुस्कुराएगा। मेरी मिट्टी सूखी जरूर है, लेकिन हार नहीं मानी। यह बारिश नहीं, इंसाफ बनने वाली है।
हाँ भाई, बादल तो दिख रहा है पर अब डर लग रहा है। पिछले साल भी यह नजारा था, चारों तरफ बादल थे पर एक बूंद नहीं गिरी। आंखें आसमान से थक जाती हैं, पर बारिश जैसे किसी और दिशा की चीज बन गई है। अगर फिर धोखा हुआ तो क्या रह जाएगा हमारे पास। सुबह से आप आसमान देख रहे हैं, कुछ खाया भी नहीं। मैं आपके लिए रोटी और छाछ लाई हूँ। धन्यवाद ज्योति, तू ही है जो मुझे थकने नहीं देती। जब तक तू मेरा हौसला है, मैं मौसम से नहीं डरता। यह भोजन नहीं, तेरे विश्वास की ताकत है। मैं मानता हूँ कि हर भूख मिट नहीं सकती है, अगर मन सच्चा हो। बस दुआ कर कि ये बादल आज मेरी दुआ सुन ले। राजू, लोग कह रहे हैं तू हर साल उम्मीद पालता है और हर साल बेवकूफ बनता है। गांव के बच्चे हंसते हैं जब तू आसमान को निहारता है। अब तो समझ गए हैं कि किस्मत तेरे खिलाफ है। मान ले भाई, मेहनत सबकी होती है पर फल सबको नहीं मिलता। गिरधारी लाल, बात किस्मत की नहीं, नियत की है। अगर मैं कोशिश छोड़ दूंगा तो खुद पर शर्म आ जाएगी। मुझे फर्क नहीं पड़ता लोग क्या कहते हैं। मैं चाहता हूँ कि जब बारिश गिरे तो पहले मेरे खेत पर गिरे, ताकि उन सब की हंसी जवाब बनकर जाए। मैं मेहनत करता हूँ, जादू नहीं, लेकिन कभी कभी मेहनत ही सबसे बड़ा जादू बन जाती है। हवा थोड़ी तेज हो गई है, पेड़ों की शाखाएं झूमने लगी जैसे बरसात आने वाली हो। आसमान के उस पार काले बादल इकट्ठे हो रहे हैं और खेत में सन्नाटा उतर गया है। हर पत्ता थम गया है, जैसे पूरी प्रकृति इंतजार कर रही हो उस पहली बूंद का। राजू, मैंने खेत के किनारे बांस की पट्टियां लगा दी हैं। जैसे ही बारिश आएगी पानी रुकेगा नहीं। हम दोनों रात भर पहरा देंगे ताकि फसल दब न जाए। यह मेहनत सिर्फ तेरी नहीं, हम सबकी उम्मीद है। मैं खुद भी दुआ कर रहा हूँ कि धरती और आसमान आज गले मिले। तू मेरा सच्चा साथी है हीरा लाल। यही तो असली दोस्ती होती है। दोस्ती का साथ मिट्टी की हर रंग में हमारी एकता की ताकत दौड़ती रहती है। जब तीन मन जुड़ते हैं, मेहनत, उम्मीद और दोस्ती, तो बारिश को आना ही पड़ता है। सुन, मुझे कुछ बूंदें महसूस हो रही हैं। लगता है बरसात होने वाली है। आज लगता है भगवान ने हमारी सुन ली। सच में, हे भगवान, आखिर तूने सुन ली हमारे दिल की पुकार। यह देख लो, मिट्टी कैसे मुस्कुरा रही है। हर बूंद जैसे उसकी प्यास बुझा रही है। मैं जानता था कि आज का दिन आएगा। देख लेना, यह फसल इस साल गांव का गर्व बनेगी। मैं मान गया राजू, तू पागल नहीं पैगंबर है। जिस भरोसे की हम बात करते थे वो तेरे कर्मों ने सच कर दिया। बारिश अब तेज हो गई है, हवा की सरसराहट में गाना बज रहा है। यह सिर्फ बारिश नहीं, जीवन की वापसी है। राजू, घर चलो अब। तेरे कपड़े भीग चुके हैं। तू सर्दी में बीमार हो जाएगा, फिर कौन खेत संभालेगा। बीमार नहीं होऊंगा ज्योति, यह बूंदे दवा है, आशीर्वाद है। आज मुझे दुनिया की सारी थकान उतरती सी लग रही है। यही धरती अब प्यासे शब्द नहीं, गीले गीते गा रही है। राजू, तूने भरोसे का बीज बोया था, आज वो आसमान में अंकुर बनकर उगा है। पूरा गांव इसका साक्षी है। यह रात याद रहेगी भाई। खेत ने आज तुझे जवाब दिया है दिल से। अब जो फसल उगेगी वो सिर्फ अनाज नहीं, वो तेरी आत्मा होगी। राजू और राजू के दोस्त बहुत खुश होते हैं। वो बारिश में आसमान को निहारते रहते हैं और सबक बारिश की खुशबू अभी मिट्टी में बसी ही थी कि आसमान ने अचानक करवट बदल ली। कल तक जो खेत में मुस्कुराहट थी, आज वही फसल झुककर डरने लगी है। बादल गरजे नहीं, अब बिजली कड़क रही थी। हवा में नमी नहीं, एक अनिश्चित डर था। हे भगवान, ये क्या हो रहा है। जिस बारिश को हमने वरदान समझा वही अब विनाश बन रही है। देखो, खेत में पानी भरने लगा है। यही तो बाढ़ का संकेत है। मैं सोच भी नहीं सकता था कि इतना जल्दी हालात बदल जाएंगे। अगर यह पानी नहीं रुका तो हमारी सारी मेहनत बह जाएगी। भाई, ये आसमान भी अजीब है, कभी बरसता नहीं और जब बरसता है तो सब निकलने को तैयार रहता है। तेरी फसल तो बस अभी अभी खिलने शुरू हुई थी। मैं देख नहीं पा रहा तेरे चेहरे का हाल। इतना सब झेलने के बाद भी क्या तू हार नहीं मानता? क्या अब भी उम्मीद बाकी है? उम्मीद तब तक जिंदा रहती है जब तक इंसान के अंदर सांस बाकी है। मोहन, राजू, तू पागल हो गया है। पूरा गांव अपने घरों में जा चुका है। यह पानी अब बढ़ता जा रहा है। धार इतनी तेज है कि बच्चे तक डरे हुए हैं। कल तक हम खुश थे, आज सब कुछ उलट गया। ईश्वर भी अजीब खेल खेलता है। क्या इतना दर्द भी किसी की परीक्षा हो सकता है? ज्योति, अगर धरती मेरी माँ है तो यह परीक्षा मेरी नियत है। मैं उसे छोड़ नहीं सकता। जब सब भाग रहे हैं मैं खड़ा रहूंगा। मैं साबित कर दूंगा कि किसान साहस किसी तूफान से छोड़ नहीं सकता, चाहे यह बाढ़ मुझे बहा भी ले जाए। मैं मुस्कुराकर भी मिट्टी को गले लगाऊंगा।
राजू, नहर की दीवार टूटने वाली है। मैं साहूकार को बोला था कि मजदूर भेज दो, लेकिन उसने कहा ये किसान खुद संभाले तो ठीक, वरना डूब जाए तो क्या। तू चल, मैं कुछ रस्सियां लेकर आया हूँ। हम पानी रोकने की कोशिश करेंगे। अगर हम अब रुके तो सब खत्म हो जाएगा। चल हरीलाल, समय कम है। मैं डरता नहीं, पर मेरी फसल डूब जाएगी, यह सोचकर दिल कांपता है। इन पौधों में मेरा खून बसा है। चल मिट्टी के कटाव पर बोरा रख देते हैं। हमारे हाथ छोटे हैं लेकिन इरादे बड़े हैं। जब तक सांस है हर क्यारी बचाने की कोशिश करूंगा। खेत के चारों ओर अंधेरा है। बिजली की चमक में राजू और हीरा लाल की परछाई मिट्टी में डगमगाती है। पानी तेजी से बढ़ रहा है, लेकिन उनके हाथ नहीं रुके। हर बोरी, हर फावड़ा समय से लड़ रहा है। यह दृश्य किसी युद्ध जैसा लग रहा है, किसान और प्रकृति के बीच का मौन युद्ध। राजू, तू इतना पागल क्यों है? घर जा, अपनी जान बचा। खेत की मिट्टी फिर बन जाएगी, पर जान नहीं लौटेगी। सब छोड़ दे भाई, वरना कुछ नहीं बचेगा। गिरधारी लाल, अगर आज मैं भाग गया तो कल अपने बच्चों की आंखों में कैसे देखूंगा? यह खेत मेरा सम्मान है और सम्मान मौत से बढ़कर होता है। तू जा, मैं संभाल लूंगा। अगर बच गया तो इस मिट्टी में नई कहानी लिखूंगा। भाई मैं तेरे साथ हूँ, अकेले नहीं लड़ना पड़ेगा तुझे। जो कुछ भी होगा हम साथ रहेंगे। यही तो असली रिश्ता है मोहन। धन्यवाद। जब साथ मिलता है तब डर भाग जाता है। चलो थोड़ा और बोरियां बांधते हैं। यह मिट्टी अब हमारी है, इसे किसी पानी से हारने नहीं देंगे। बारिश अब रुकने का नाम नहीं ले रही। गांव के लोग घर के दिए बुझा चुके हैं, लेकिन खेत के किनारे दो आकृतियां अभी भी डटी हैं, थकान से टूटी पर हिम्मत से भरी। यह सिर्फ इंसानों की कोशिश नहीं, मनुष्यता की आखिरी पुकार है। लौट आओ, मैं तुझसे विनती करती हूँ, आप वहाँ मत रहो। यह बहाव बहुत तेज है। अगर आपको कुछ हो गया तो मैं कैसे जीऊंगी? ज्योति, मैं लौटूंगा, वादा है। लेकिन आज अगर मैं भाग गया तो जमीर मर जाएगा। तू प्रार्थना कर, मैं लड़ाई लड़ रहा हूँ। बिजली ने आसमान चीर दिया। एक पल सब कुछ सफेद रोशनी में समा गया। राजू और उनके साथियों की सारी थकान मिट जाती है। उस चमक में वे दौड़ते हैं, गिरते हैं, फिर उठते हैं। यह जिद अब युद्ध बन चुकी है। धीरे धीरे आसमान साफ होने लगा है। हवा थम रही है। राजू मिट्टी में बैठ जाता है, चेहरा थका लेकिन मुस्कुराता हुआ। उसके हाथ सने हैं कीचड़ से, पर दिल में हल्कापन है। यह सिर्फ एक संकट से बचना नहीं, मन की जीत है। मेहनत और उम्मीद फिर एक बार तिनका जोड़कर जीवन को नई सुबह देने वाली है। रात बीत चुकी है। खेत की मिट्टी अब भी गीली है, लेकिन आसमान में चांद साफ है। हवा में नमी और थकावट का मिश्रण है। घर लौटते वक्त राजू के कदम भारी हैं। आंखों में कोई चमक नहीं, चेहरे पर बस एक अजीब सा सूखापन। ऐसा लगता है जैसे सारी ताकत उस मिट्टी के साथ बह गई हो। आ गए। मैं दरवाजे पर कब से बैठी थी। ये देखो, आपके कपड़े भीगी मिट्टी से सने हैं और चेहरा ऐसा लग रहा जैसे बरसों की नींद नहीं ली। आप तो वो थे जो हर मुश्किल में मुस्कुराता थे। आज इतना चुप क्यों है? मुझे डर लगता है जब आपकी आंखों में वो चमक नहीं दिखती जो हमेशा थी। क्या सब ठीक नहीं हुआ खेत में? ज्योति, सब बह गया। वो बीज जो मैंने अपनी रंगों से सींचे थे, वो पत्ते जो अभी मुस्कुराना शुरू हुए थे, सब उसी पानी के साथ चला गया। मैं कोशिश करता रहा, बोरी रखता रहा, बांध बनाता रहा, लेकिन नहर की दीवारें टूटती रही। मैं अपनी मिट्टी नहीं संभाल सका। मुझे लगता है मैंने हार मान ली। राजू, कभी मत कहना कि आप हार गए। जिसने इतनी मिट्टी को बचाने के लिए मौत से लड़ाई लड़ी, वो हार कैसे सकता है? हार वो मानता है जो कोशिश छोड़ दे। आप तो अभी भी खड़े हैं। हाँ, फसल गई है, लेकिन तेरा साहस नहीं गया। धरती ने आपकी मेहनत देखी है और वह तुझे 2 गुना लौटाएगी। कैसे लौटाएगी ज्योति, कैसे, जब अब कुछ बचा ही नहीं। खेत की मिट्टी बह गई, दीवारें टूट गई, आसमान बेईमान हो गया। मैं सोचता था मेहनत सब बदल सकता है, पर शायद किस्मत ही असली मालिक है। नहीं राजू, किस्मत मालिक नहीं, साथी है। अगर तू उसे चुनौती नहीं देगा तो वो कभी तेरी बात नहीं मानेगी। देख, तू हर बार गिरकर फिर उठा है, इस बार भी उठ। हर बाढ़ के बाद धरती और उपजाऊ हो जाती है। तू उस मिट्टी का बेटा है जो टूटकर भी मुस्कुराती है। अब तेरे अंदर की मिट्टी तुझे पुकार रही है। आप घर में सन्नाटा है, पर उस सन्नाटे में ज्योति की आवाज किसी संगीत जैसी गूंज रही है। यह आवाज टूटे हुए मन को जोड़ने वाली शक्ति रखती है। बाहर हवा की सरसराहट जैसे उसकी बातों का साथ दे रही है। सुबह की लालिम धीरे धीरे खेतों पर गिर रही है।
पिछली रात के घाव अब ठंडे पड़ चुके हैं, पर मन में एक चिंगारी बाकी है। राजू की आंखों में फिर से वह परिचित चमक लौट आई है। मिट्टी से एक नई महक उठ रही है, जैसे उसे उम्मीद की खुशबू मिल गई हो। इस बार कुछ नया करना होगा। वही पुराना तरीका अब काम नहीं आएगा। हर बार बारिश पर निर्भर रहना कमजोरी है। अगर धरती पानी पर जीती है तो हमें पानी को अपने काबू में रखना होगा। सोचता हूँ कि खेती के ऊंचाई के अनुसार छोटा बांध बना दूं। इससे बारिश का पानी बहेगा नहीं, रुक जाएगा। फिर वही पानी फसल को बचाएगा। मेहनत वही, सोच अलग। यही असली जीत है। हमेशा कुछ अलग सोचते हैं राजू, लेकिन इस बार तेरा विचार सुनकर मन में खुशी है। अगर तेरी यह तरकीब चली तो सिर्फ हमारा ही खेत नहीं, पूरा गांव संभल जाएगा। मैं तेरी मदद करूंगी। मिट्टी खोदनी पड़े या दीवार उठानी पड़े, मुझे बता देना। इस बार हम दोनों मिलकर खेत को नया जीवन देंगे। भाई मैं भी साथ दूंगा। कल जब तुझे देखा था तो लगा सब खत्म हो गया, पर आज तेरे चेहरे पर वो पुरानी रोशनी देखकर दिल खुश हो गया। बता क्या योजना है, कहाँ से शुरू करें? इस बार हम सब साथ हैं। अब यह सिर्फ तुम्हारी नहीं, हमारी जंग होगी। शुक्रिया मोहन। मेरा इरादा है कि खेत के चारों कोनों में मिट्टी के छोटे छोटे बांध बनवा दूं ताकि पानी बहे नहीं। मैं सोचता रहता हूं कि कुछ बीज बदले जाएं, ऐसे पौधे जो कम पानी में भी टिक सकें। हमें सोचना होगा कि परिस्थितियों के साथ लड़ाई नहीं, साथ कैसे निभाए। यही असली समझ है। तेरी सोच वाकई गजब है। मैं कल से ही मजदूरों के साथ आ जाऊंगा, कुछ बांस, कुछ पत्थर और कुछ पुरानी बोरी लेके। इससे तेरा बांध और मजबूत होगा। तू हमेशा हमें सोचने पर मजबूर करता है राजू। यही तेरा जादू है। जहाँ हार लगती है वहीं तू नई शुरुआत खोज लेता है। मैंने सुना है तू फिर कुछ अनोखा करने जा रहा है। पिछले साल भी तेरी अनूठी सोच हमें बर्बादी देखने से रोक नहीं सकी। अब क्या जादू करेगा? मिट्टी बांध लेगा, बादलों को आदेश देगा? देख कर लगता है तू सुधर नहीं सकता। तेरा मजाक मुझे चोट नहीं पहुंचाता है गिरधारी लाल, बल्कि याद दिलाता है कि मैं सही दिशा में हूँ। अगर सब साथ में हो और सब एक जैसे सोचे तो कोई प्रगति नहीं होती। नई राह खोजने वाला हमेशा अकेला होता है, और जब वो सफल होता है तो वही लोग तालियां बजाते हैं